दोस्तों बोना एक कपड़े को आयरन से गर्म कर लेता है और कपड़े से माथा गर्म कर लेता है और अपने बीबी के पास चले जाता है। बोना का माथा गर्म देखकर बोने को बैठाकर चिकन खिलाता है। यह देखकर लंबू सोच में पड़ जाता है और लंबू भी एक कपड़े को आयरन से गर्म करता है और उस कपड़े से माथा को गर्म करता है। फिर लंबू भी नाटक करके बीबी के पास चले जाता है और लंबू को कांपते हुए देखकर उसकी बीबी डर जाती है। तभी लंबू को बाहर में बैठा देता है और लंबू के लिए चिकन लाने जाता है। लंबू की बीबी चिकन ला लेता है और लंबू को खाने नहीं देता है, लेकिन लास्ट में जो होने वाला है वहाँ देखकर आप भी बोना के फैन हो जाएंगे। बट भोलेनाथ से हम यही प्रार्थना करते हैं जो इस वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, उसकी हर सपना पूरी हो जाए और उसके माता पिता को उम्र 100 साल बढ़ जाए। अपने माता पिता के लिए एक सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं दोस्तों। बट लंबू की बीबी डॉक्टर को बुला लाते हैं। लंबू सुई देखकर रोने लगता है और लंबू वहाँ से भागने लगता है।